हेलो एवरीवन, कैसा आप लोग? तो देखिए, डिकोडिंग द जजमेंट ऑन जिम कॉर्बेट, तो क्या है, चलिए देखते हैं। इन इट्स रूलिंग इन मार्च, द सुप्रीम कोर्ट ब्रॉट टू लाइट द अनहोली नेक्सस ऑफ द पॉलिटिशियन, फॉरेस्ट ऑफिशियल एंड लोकल कॉन्ट्रैक्टर रिस्पॉन्सिबल फॉर द फ्लीइंग ऑफ 6,000 ट्रीज इन द जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क इन उत्तराखंड। दिस स्टेट ऑफ अफेयर अंडरलाइंस वन फैक्ट क्लियरली, डिस्पाइट कंजर्वेशन गोल्स रिसीविंग प्रायोरिटी थ्रू पॉलिसीज and law including the Wildlife Protection Act 1972, Project Tiger and the Forest Conservation Act 1980, the state's main interest remain increasing revenue. The illegal destruction of trees in Jim Corbett can be seen in contravention of the 1983 Supreme Court judgment in Rural Legitimation and Entitlement Kendra versus State of Uttarakhand, which said the economic growth cannot be achieved at the cost of environmental destruction and people's right to healthy environment. ठीक है, the judgment, nation and state forest authorizes nation and state forest authorities have leaned on ecotourism to simultaneously attain conservation goal, enhance revenue and improve the livelihood of local people. In its recent judgment, instead of treating ecotourism as a panacea for conservation and revenue generation, the Supreme Court said that the approach must be of ecotourism and not anthropocentrism. Ecotourism rakho, anthropocentrism mat rakho. The court directed the banning of tiger safaris in core areas and constitution of committee to explore the feasibility of permitting tiger safari in peripheral area in not just Jim Corbett but also across India. It also disagrees with 2019 guidelines of National Tiger Conservation Authority permitting a tiger safari on the line of a zoo in the national park. The court stressed that the tiger should not be sourced from the same landscape and where the safari is being conducted and not outside tiger reserve. According to British environmentalist Norman Mayers, the precautionary principle is becoming an established principle for policy maker tracking environmental problem. द प्रिंसिपल सेज वेर, देखो अब ये एक इम्पोर्टेंट चीज है तो बाकी चीज हटाओ, इसको हम लोग वो कर लेते हैं मार्क। प्रिकॉशनरी जो प्रिंसिपल है वो आपका क्या बन रहा है, एस्टेब्लिश्ड प्रिंसिपल बन रहा है। कैसे और वो है क्या? वेर देर आर थ्रेट ऑफ सीरियस और इरिवर्सिबल डैमेज, लैक ऑफ फुल साइंटिफिक सर्टेनली शैल नॉट बी यूज एज अ रीजन फॉर पोस्टपोनिंग कॉस्ट इफेक्टिव मेजर टू प्रिवेंट सच इन्वायरमेंटल डिग्रेडेशन। जहाँ पे थ्रेट है उसको कॉज मत बनाओ। बैनिंग सफारी इन कोर एरिया, सिंपल सी बात, बैन करो। द कोर्ट इन्वोक्स दिस प्रिंसिपल टू इंश्योर दैट देयर इज लिस्ट डैमेज टू द एनवायरमेंट। मेयर सेड इन साइलेंट रिस्पेक्ट द प्रिंसिपल अप्लाइज टू बायोडाइवर्सिटी मोर देन एनी एनवायरमेंटल प्रॉब्लम। दिस इज बिकॉज ऑफ मास एक्सटिंक्शन गैदरिंग फोर्स विल इफ इट प्रोसीड्स अनचेक्ड। अगर नहीं होगा तो मास एक्सटेंशन होगा, क्या पता टाइगर एक दिन देखने को ही ना मिले। एंड नॉट एलिमिनेटेड एलिमिनेट हाफ और मोर स्पीसीज बट विल लीव द बायोस्फीयर इम्पोवरिश्ड फॉर लीस्ट 5 मिलियन ईयर्स। द इंटरनेशनल यूनियन फॉर IUCN की बात है, रेड लिस्ट थ्रेटन स्पीसीज मॉनिटर 1212 एनिमल स्पीसीज इन इंडिया एंड इन 2021 इट फाउंड 12% ऑफ देम आर इंडेंजर्ड। अकॉर्डिंग टू रिपोर्ट ऑफ सेंटर साइंस इतना, India has lost 90% of the area under its 4 biodiversity hotspot. The precautionary principle therefore applies not only in case of tiger but also other species, especially endangered one. So, jo endangered hai, uske alawa ek critically endangered hai, ek endangered hai, fir vulnerable hai, aur yahan pe fir aate hai extinct. ठीक है, तो इस लाइन में चलो, इन लोग यहां से सिक्योरिटी बिल्कुल हाई कर दो। व्हेन द कोर्ट मिस्ड व्हाट द कोर्ट मिस्ड, क्या कोर्ट से क्या छूटा? द कोर्ट डिसीजन टू एक्सेस द डैमेज डन ऑन द ग्रीन कवर ऑफ जिम कॉर्बेट सो एज टू आइडेंटिफाई द कॉस्ट ऑफ रिस्टोरेशन एंड रिकवर द सेम फ्रॉम द एरेंट इंडिविजुअल एंड ऑफिसर अपीयर टू बी मैरिज ऑफ एब्सेंस ऑफ वेल डिफाइंड मेथोडोलॉजी। रिकवरिंग द कॉस्ट ऑफ रिस्टोरेशन डज नॉट अमाउंट टू नेसेसरली रिकवरिंग द लॉस ऑफ एबिलिटी टू एनवायरमेंट to provide good and service. As per European Liability Directive 2004, conservation
status of natural habitat means the sum of influence acting on the natural habitat and its typical species that may affect long-term natural distribution, structure and function as well. ठीक है, इतना नहीं देखना. ये देखो क्या है, net present value. The two choices which are supported legally and institutionally and serve as the background for valuation of forest land are compensatory afforestation levy and net present value NPV. The levy is essentially a form of replacement cost designed to replace the forest land which are lost as a result of diversion of forest towards the non-forestry use. Since levy is found in insufficient in terms of making good the loss, the court introduced NPV in 2002 as an addition payment obligation. ठीक है, इतना नहीं मतलब है हमें. The system referred to benefits people obtain from coastal ecosystem. The court could have इतना. तो देखो इसमें सिंपल सी बात क्या है, हमें क्या ध्यान रखना है. सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट हमारे लिए जिम कॉर्बेट. ठीक है, जिम कॉर्बेट हो गया आपका. दूसरा वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972. ठीक है, फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट 1980. प्रोजेक्ट टाइगर, IUCN, इंडेंजर्ड स्पीसीज, क्रिटिकली इंडेंजर्ड स्पीसीज, वल्नरेबल स्पीसीज, एक्सटिंक्ट हमें देखना ही नहीं. तो ये तीन हमारे लिए सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है. ठीक है, IUCN का ये रेड लिस्ट की बात कर रहा हूँ मैं. अब कोर एरिया क्या है, बफर एरिया क्या है, ये हमें पता होना चाहिए. अब कोर एरिया में टाइगर देखने जाते थे भाई, जिन्होंने पहले देख लिया कॉन्ग्रेचुलेशन, अब नहीं देख पाओगे. कौन बोल रहा है? सुप्रीम कोर्ट बोल रहा है. क्या यूज कर रहा है? जुडिशियल रिव्यू यूज कर रहा है. क्यों कर रहा है? उसका मन कर रहा है, क्योंकि वो सेफ करना चाह रहा है किसको? एनवायरमेंट को. इकोनॉमिक ग्रोथ कैन नॉट बी अचीव एट द कॉस्ट ऑफ एनवायरमेंटल डिस्ट्रक्शन एंड पीपल्स राइट टू हेल्दी एनवायरमेंट. ये लाइन भाई याद कर लो, कहीं भी लिखने के लिए मेंस में आएगा ही आएगा, तो मजा आ जाएगा. ये लाइन लिख देने पे मतलब हो जाएगा कि चलो बस. इकोनॉमिक ग्रोथ कैन नॉट बी अचीव एट द कॉस्ट ऑफ एनवायरमेंटल डिस्ट्रक्शन एंड पीपल्स राइट टू हेल्दी एनवायरमेंट. बस इतना ही देखना है हमें, ये लॉ देख लेना बस, ये इंपॉर्टेंट है. एनिमल को भाई पूछ ही देगा एग्जाम में. और जिम कॉर्बेट कहाँ है और आसपास की जगह क्या है.